अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तुहाडा बिरा अपना जहांगीर आ गया। कल जनाब जेड़ी वीडियो लाई आई ना वो पहला पार्ट आई ते आई जनाब उस फिले दा तुहानू आखिरी दौर दी वीडियो मैं दिखाण लगा। ज़रूर वेखना, बेल आइकन ज़रूर लगाना। थैंक यू, शुक्रिया। ये जनाब एदा आखिरी दौर है, एदा है हौश बने हुन जनाब एदा मराया लगा है। ये देखो बहुत जबरदस्त काम हो रहा है। हम उत्तर जाने हैं तो ऊपर पानी दिखाएंगे उपला माहौल। ठीक है, 1 मिनट बंद। ये जनाब हम चौथे दौर पे आ गए। ये साढ़े बंदे जनाब लगे सबाते वाले काम देखो होया खड़ा बड़ा सोहनी तकरीब। पानी आ रहा है, वीडियो सीढ़ी चढ़े ना साह चढ़ गया। सही है, तेरे को चढ़ने पे सकेंदा तेरे को सीढ़ी। हाँ उधर से अगर सामने से रहता काम किया जाओ देख के तो जरूर कमेंट दसना काम सोना हो रहा है या नहीं है जनाब। हमें तरीके से सफाई दिता खलन इधर देखो ये ऐसे पाकिस्तान पर नाला नहीं से रख दे उस तरीके से दिते खड़े। ये जनाब बाहर का माहौल है। क्या बात है उस्ताद। है जनाब लाइट जा रही है, ये देखो ये देखो ये देखो। माहौल है, फरान का माहौल है।